Once again, welcome to your own channel, English with Devangan sir. This is Suresh Kumar Devangan, your friend, your mentor, and I am here with factual passages. Children, before we begin, let me tell you, this reading comprehension as per the new CBSE policy is going to be from 12 to 15 marks for class 9th and 10th, 11th and 12th children. All MCQ. All the questions are going to be MCQ based. As I had told you that I will bring two, three different videos discussing with the factual passages, discursive passages, case-based passages. So here, today I am with the factual passages. So let us begin, and I would like to mention it again that equally it is important for the students of 9th, 10th, 11th and 12th class. Because factual passages, what do you mean by factual passages? It deals with the facts and figures. So while reading it, you need to note down all the facts and figure mentioned in the paragraph. When it is literary passages, it is a piece of literature that you need to understand. Whereas it is case study is there on case based. One particular case is given that you need to study. उसकी बात हम धीरे धीरे एक एक करके passages में करते जाएंगे. आज हम बात करते हैं factual passages की. मैं एक paragraph लेके आया हूँ. हम देखते हैं किस प्रकार के फैक्ट दिए हुए, किस प्रकार के फिगर दिए हुए हैं, उसको कैसे हमें अंडरलाइन करना है, किस तरीके से हमें को पढ़ना है, और फिर उसके आधार पर वहां पर जो क्वेश्चंस दिए हैं, यू विल फाइंड हाउ इजी इट बिकम्स टू सॉल्व दोस क्वेश्चंस. लेट अस बिगिन चिल्ड्रन. फैक्चुअल पैसेजेस, हियर वी गो. मैं पैसेज आपके लिए पढ़ता हूँ और आप उन पैसेजेस को देखेंगे कि किस तरीके से हम सॉल्व कर सकते हैं. So the passage is here. Read the passages given below and answer any 10 question. It means simply it is for 10 marks question. 10 question will be there and you will be awarded 10 marks for that. Tourists to Jammu and Kashmir have another attraction. The word attraction, maybe it will be asked in the form of antonyms and synonyms. Tourists to Jammu and Kashmir have another attraction, a floating post. And what is that another attraction? A floating post office on Dal Lake. Where the Dal Lake is situated? Where the floating post office is situated? On the Dal Lake. एक एक बात को आप पढ़ते जाइए, अंडरलाइन करते जाइए, समझते जाइए. इसके दो तरीके होते हैं, या तो आप पहले क्वेश्चंस को देख लें फिर पैराग्राफ को पढ़ें, या फिर आप पैराग्राफ को पढ़ते समय सारी चीजों को डाइजेस्ट करें, अंडरलाइन करें, समझे. टूरिस्ट टू जम्मू एंड कश्मीर हैव अनदर अट्रैक्शन, अ फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस ऑन डल लेक इन श्रीनगर, द फर्स्ट इन द कंट्री. एंड दिस फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस इज फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड इन द कंट्री. फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस डल लेक, इट इज फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड. एंड फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस डल लेक क्लेम्ड टू बी द ओनली वन सच पोस्ट ऑफिस इन द वर्ल्ड इज बिल्ट ऑन एन intricately carved maroon houseboat, and it is not only of India, it is for the world only post office that is built intricately on an intricately carved maroon houseboat. Ek houseboat pe bana hua hai, fastened on the western edge of Dal Lake, and that houseboat is fastened, that houseboat is there on the Dal Lake. You can see this post office lets you avail of all the regular postal services. Is post office mein aapko sari regular services milti hai, available in the country while being afloat. It is in floating condition. Even then you get all the facilities that you get in other post office of the country. The seal used on everything posted from floating post office is unique. यहाँ से जो भी पोस्ट होता है उसमें जो सील लगाई जाती है वो सील भी क्या होती है, यूनिक होती है. यूनिक मीन्स समथिंग स्पेशल, अद्वितीय. इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, ऑर्डिनरी. आपको इस तरीके से चीजें सोच के चलनी है दिमाग, कि इस वर्ड का मुझे एंटोनिम पूछा जा सकता है, इस वर्ड का मुझे सिनोनिम पूछा जा सकता है. अलॉन्ग विद द डेट एंड एड्रेस,
Normally, in the seal of the post office, date and address is mentioned. But along with this, it bears the design of a boatman rowing a शिकारा on the Dal Lake. एक बोटमैन का भी डिजाइन बना होता है, रोइंग अ शिकारा ऑन द डल लेक, दैट इज रोइंग अ बोट इन द ऑन द डल लेक. द स्पेशल फीचर ऑफ दिस पोस्ट ऑफिस इज दैट द स्पेशल फीचर ऑफ द पोस्ट ऑफिस इज दैट लेटर्स आर पोस्टेड फ्रॉम हियर कैरी अ स्पेशल डिजाइन विच हैज अ पिक्चरस्क सीनरी ऑफ डल लेक एंड श्रीनगर सिटी. इट ऑल्सो कैरीज द पिक्चरस्क सीनरी ऑफ डल लेक एंड श्रीनगर. सो अल्टीमेटली द टूरिज्म इज प्रमोटेड. यू कैन सी टूरिज्म इज प्रमोटेड. दीज पिक्चर्स रिच वेर एवर दीज लेटर्स आर पोस्टेड टू एंड हेंस प्रमोट काश्मीर एज अ टूरिस्ट डेस्टिनेशन अक्रॉस द वर्ल्ड. दुनिया में कहीं भी ये जो पोस्ट पहुंचते हैं यहाँ से, वहां पर ये जम्मू और काश्मीर का टूरिज्म प्रमोट करते हैं. दिस इज एक्चुअली अ हेरिटेज पोस्ट ऑफिस दैट हैज एग्जिस्टेड सिंस ब्रिटिश टाइम. ये एक हेरिटेज पोस्ट ऑफिस है जो ब्रिटिशर्स के टाइम से मौजूद है. इट इज एक्चुअली अ हेरिटेज पोस्ट ऑफिस दैट हैज एग्जिस्टेड सिंस ब्रिटिश टाइम. इट वॉज कॉल्ड नेहरू पार्क पोस्ट ऑफिस बिफोर 2011. 2011 से पहले इसका नाम क्या था? नेहरू पार्क पोस्ट ऑफिस. 2011 के बाद क्या हुआ? देखो, बहुत सारे फैक्ट्स एंड फिगर मैं कलेक्ट करते जा रहा हूं, मैं अंडरलाइन करते जा रहा हूं. बट देन द चीफ पोस्ट मास्टर जॉन सेमुअल रीनेम्ड इट एज फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस. किसने किया, क्या किया, वो भी हमको दिमाग में रखना है. देन द चीफ पोस्ट मास्टर जॉन सेमुअल रीनेम्ड इट एज फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस. द पोस्ट ऑफिस हाउस बोट हैज टू स्मॉल रूम. इसमें कितने स्मॉल रूम है? दो छोटे छोटे कमरे हैं. वन सर्व्स एज द ऑफिस एंड द अदर एज ए स्मॉल म्यूजियम. देर आर टू रूम्स, वन सर्व्स एज ए पोस्ट ऑफिस एंड अनदर एज ए म्यूजियम. दैट ट्रेसेस द फिलैटेलिक हिस्ट्री ऑफ द स्टेट पोस्टल डिपार्टमेंट. दैट टेल्स अबाउट, दैट नरेट्स अबाउट थ्रू द पिक्चर्स. इज अ काइंड ऑफ म्यूजियम. इट टेल्स अबाउट द पोस्टल डिपार्टमेंट अचीवमेंट्स एंड हिस्ट्री ऑफ द पोस्टल डिपार्टमेंट. इट हैज अ शॉप दैट सेल्स पोस्टेज स्टैम्प and other products related to the philately. But for the local floating post office is more than an object of fascination. ye jo hai local post office, the floating post office is more than an object of fascination. What is fascination? Attraction. More than an attraction. So what is that? 1 to 2 crore is deposited per month in the floating post office by the communities living in and around the Dal Lake. My goodness, 1 to 2 crore rupees transaction is done. It is deposited in this post office by the people, by the communities living in and around the Dal Lake. It's a big deal. The lake has several islets that are home to more than 50,000 people. This lake, Dal Lake, has several islets, and that is the house home. For more than 50,000 people. The greatest fear is the reoccurrence of 2014-like flood. आपको याद होगा 2014 में बहुत बड़ा फ्लड आया था जिससे जम्मू एंड कश्मीर को नुकसान हुआ था. सो वट इज द फियर? द ग्रेटेस्ट फियर इज द रीअकरेंस ऑफ 2014-like फ्लड. 2014 में जैसे फ्लड आया था वो फिर से ना आ जाए. इन विच द हाउस बोट हैड गॉन फॉर अ टॉस अनकंट्रोलेबली पुश्ड बाय द फ्लड. And due to the flood, the whole boat was tossed up. Rescue team had to anchor it using the special mechanism in a nearby highland. And rescue team, the disaster management team, NDRF, they had to anchor it using machinery mechanism in a nearby highland. Then it was brought back on the Dal Lake after the water receded. पानी जब कम हुआ तब जाके उसे वापस से रीस्टैब्लिश किया गया. द बिगेस्ट बून, सबसे बड़ा जो आशीर्वाद है बून, इज दैट एट नो टाइम ऑफ द ईयर, मतलब साल में कभी भी नहीं, नो टाइम इन द ईयर डू यू नीड अ फैन इन दिस पोस्ट ऑफिस. मतलब पूरे 12 महीनों में
आपको कभी भी फैन चलाने की जरूरत नहीं पड़ती है। दिस इज द स्पेशल गुण ऑफ द पोस्ट ऑफिस। सो चिल्ड्रन, दिस इज अ पैराग्राफ। आई डोंट से दिस पैराग्राफ विल बी आस्क्ड इन एग्जामिनेशन, बट आई एम गिविंग यू अ वे आउट हाउ अ पैराग्राफ शुड बी रेड। यू टेक योर टाइम, यू हैव एम्पल टाइम ड्यूरिंग द एग्जामिनेशन टू रीड इट एंड टू कंसिडर द क्वेश्चन। नाउ यू विल फाइंड द क्वेश्चन सो इजी टू अटेम्प्ट। लेट अस सी, एंड वी विल ऑल्सो फाइंड आउट वेदर यू आर इन पोजिशन टू अटेम्प्ट द क्वेश्चन वेल और नॉट। सो हियर वी गो। क्वेश्चन नंबर वन, वॉट इज द लोकेशन ऑफ द फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस इन श्रीनगर? श्रीनगर में जो पोस्ट ऑफिस है उसका लोकेशन क्या है? देखिए, ऑन डल लेक, नियर सेंटर, ऑन परी महल, नियर पोस्ट ऑफिस। एवरीबडी कैन से इट इज ऑन डल लेक। क्लियर है नॉट? यू हैव मार्क्ड इट द फैक्ट। सेकेंड, वॉट इज स्पेशल अबाउट द सील यूज इन द पोस्ट ऑफिस? जो आप पोस्ट ऑफिस में सील यूज करते हैं उसकी क्या विशेषता है, उसकी अलग से क्या विशेषता है? डिजाइन ऑफ द हाउस बोट ऑन द डल लेक, ओके। डिजाइन ऑफ हाउस, डिजाइन ऑफ अ बोटमैन रोइंग अ शिकारा ऑन द डल लेक, डिजाइन ऑफ चिनार ट्री ऑन द डल लेक, डिजाइन ऑफ ए टूरिस्ट ऑन द डल लेक। यू नो वेरी वेल दैट डिजाइन ऑफ अ बोटमैन रोइंग अ शिकारा ऑन द डल लेक। पढ़ते समय आपने देखा था, आप चाहे तो आप फिर से देख सकते हैं इस तरीके से आप जब पढ़े। सो पोस्ट ऑफिस इज यूनिक। अलॉन्ग विद द डेट एंड एड्रेस इट बियर्स द डिजाइन ऑफ अ बोटमैन रोइंग अ शिकारा ऑन द डल लेक। सो वेन एवर यू वॉन्ट यू कैन गो बैक टू द पैराग्राफ एंड कैन रिफर। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा पढ़ते समय ही आप इस तरीके से पढ़ें कि यू नीड नॉट टू गो बैक टू द पैराग्राफ। हु रीनेम्ड द पोस्ट ऑफिस एज फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस? द पोस्ट मास्टर, पोस्टमैन, डिलीवरी एजेंट, आ चीफ पोस्ट मास्टर, चीफ पोस्ट मास्टर, एंड व्हाट वाज द नेम? जॉन सैमुअल, इफ यू रिमेंबर। सो व्हाट इज द ग्रेटेस्ट फियर दैट द पोस्ट ऑफिस हैज? स्नो, अर्थक्वेक, फ्लड्स और सुनामी। वी आर टॉकिंग अबाउट द रीअकरेंस ऑफ 2014 फ्लड। सो हाउ इज द पोस्ट ऑफिस, हाउ इज द पोस्ट ऑफिस अ बिग बोन टू द पीपल? हाउ इट इज अ बिग बोन टू द पीपल? यू डू नॉट नीड फैन, यू नीड नॉट, यू नीड वाटर, यू नीड एयर कंडीशनिंग, यू डू नॉट नीड हीटर। द आंसर इज 12 ईयर ऑफ द मंथ यू डोंट नीड फैन। द फ्लड केम इन द ईयर इन द काश्मीर वैली? वेरी ऑब्वियस, 2014। देन वी कम, द चीफ पोस्ट मास्टर डैश रीनेम्ड नेहरू पार्क पोस्ट ऑफिस एज फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस। तो हु वाज दैट? जॉन सेमी, जॉन सैमुअल, सैमुअल सेमी एंड डेनियल सैमुअल। सो इट इज जॉन, इट इज, आई एम सॉरी, इट इज जॉन सैमुअल। यू रिमेंबर इट? इफ यू डोंट रिमेंबर, गो बैक टू द पैराग्राफ। इन पैरा वन द सिनोनिम ऑफ द वर्ड अट्रैक्शन, मैंने कहा था अट्रैक्शन वर्ड का सिनोनिम क्या है, एंड द आंसर इज ब्यूटी। नाउ इन पैरा फोर द सिनोनिम ऑफ वर्ड फ्लोटिंग, पैरा फोर में एक सिनोनिम वर्ड यूज किया गया फ्लोटिंग, उसका सिनोनिम क्या है, एंड द आंसर इज अफ्लोट। अफ्लोट वर्ड इज यूज। इन पैरा टू द एंटोनिम्स ऑफ द वर्ड यूनिक इज यूज। वट इज यूनिक? रेयर, पर्टिकुलर, डिस्टिंक्टिव और ऑर्डनरी। एंटोनिम्स पूछ रहा है। एंटोनिम्स यानी क्या होता है माई डियर चिल्ड्रन? अपोजिट। आप सबसे पहले यूनिक का मतलब समझिए, अद्वितीय, स्पेशल, समथिंग स्पेशल लाइक विच देर इज नथिंग एल्स, दैट इज द मीनिंग। सो स्पेशल का अपोजिट क्या होगा? रेयर की पर्टिकुलर की, डिस्टिंक्टिव की, ऑर्डनरी। सो ऑर्डनरी बेटर फिट्स। सो द करेक्ट आंसर इज ऑर्डिनरी। नाउ द लेक हैज सेवरल आइलेट्स दैट आर होम टू मोर देन दिस पीपल, एंड इफ यू हैव रेड द पैराग्राफ यू रिमेंबर इट इज होम टू 50,000 पीपल। एंड देन पोस्ट ऑफिस नोन एज फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस बिफोर 2011, बिफोर 2011 दिस वॉज नोन एज विच पोस्ट ऑफिस? So it was known as Nehru Park Post Office before 2011. Then in the year 2011, John Samuel, the chief postmaster, changed it to floating post office. So these are the things, children, you have to take care
and you have to understand. Now, I will not read it. Rather, I'll give you time to read. I will simply underline and then I will leave the questions also up to you for your perusal. I will not be giving the answer. Let us go back. Let us go to example number 2 now. And this is the last example as far as factual paragraphs are concerned, factual reading passages are concerned. And I am pretty sure, dear children, attempting these two chapters, these two paragraphs, you would be in a position to attempt such paragraph. Again, here I am with a paragraph. You see, read the passages given below and answer any 10 questions that follows them. Question diye hue hain. इसके मैं आंसर भी नहीं बताने वाला हूं आपको. आंसर के लिए मैं जगह छोड़ूंगा. आप इनके आंसर्स कमेंट बॉक्स पे लिख सकते हैं. जो भी बच्चे इसे अटेम्प्ट करेंगे, आप अपना नाम और इनके आंसर कमेंट बॉक्स पे लिखिए. आई विल ट्राई टू रीच टू यू एंड टू आंसर यू. सो हियर वी गो. आई विल सिंपली बी रीडिंग द पैराग्राफ फॉर यू डियर चिल्ड्रन. लेट्स गो. Both water and energy are integral part of the human body. Water and energy are the integral part of the human body. By weight about 60% of an adult human body is water. As far as weight is concerned, 60% of human body is water, and dehydration is one of the biggest single killer of children in the modern world. Life without water is unthinkable. Life without water is unthinkable. The human body needs its daily intake of food to meet its energy requirement, which according to the Food and Agriculture Organization of the United Nations is about 1800 calories per day. We need 1800 calories per day. That is said by United Nations. Life without energy is equally unthinkable. जैसे पानी के बिना जीवन संभव नहीं है, वैसा ही food के बिना भी जीवन संभव नहीं है, energy के बिना भी संभव नहीं है. The energy that we take in through food again depends amongst other things. जो हम food के तरीके से energy लेते हैं, वो दूसरों चीजों पे depend करता है. किन चीजों पे depend करता है? On the water for agriculture. And often that water is pumped without electrical or other forms of energy. The interdependence of energy and water is evident. Evident? It is very clear that there is interdependency of energy and water. The world at large seek both water and energy security. Duniya chahti ki water se aur energy se unhe security mile. These two things. Should be received by every citizen. The World Watch Institute estimate that, ध्यान से सुनेंगे, क्योंकि फिर से fact की बात है. The World Watch Institute estimate that about 1.1 billion people, that is the 1/5 of the world population, live in areas of physical water scarcity. इतने लोग physical water scarcity के areas में रहते हैं. And another 1.6 billion are facing economic water shortage. And what is economic water shortage? When existing water source cannot be used because of a lack of investment in water related infrastructure. 1.6 billion log aise hain, they are facing economic water shortage. So we will probably have a world population of 9 billion by 250. 2050 तक 9 billion हो जाएंगे. एंड दिस विल पुट फर्दर स्ट्रेस ऑन वाटर सोर्सिंग एंड सप्लाइंग सिस्टम. हियर अगेन द कंसंट्रेशन द कनेक्शन बिटवीन एनर्जी एंड वाटर इज इविडेंट. अगेन इट इज वेरी क्लियर. ग्लोबली अबाउट 70% ऑफ वाटर कंजम्पशन इज फॉर द एग्रीकल्चरल सेक्टर. एग्रीकल्चरल सेक्टर में हम 70% वाटर कंज्यूम करते हैं. No water, no food, no energy. If there is no water, there will be no food. And when there is no food, there will be no energy. So you can see how they are interconnected to
each other. Actions needed on the waterfront include reduction in water uses for agriculture. Agriculture के लिए हम कम से कम पानी यूज करें, इस चीज पे ध्यान देने की आवश्यकता है. पंप वाटर, एक्सटेंसिव रेन वाटर हार्वेस्टिंग प्रोग्राम, स्टॉपेज ऑफ रन ऑफ एंड वाटर पॉल्यूशन, ये कुछ सोल्यूशन हो सकते हैं. वी नीड टू रिमाइंड आर सेल्व दैट द फॉसिल बेस्ड एनर्जी दैट वी रैली ऑन सो मच फॉर ऑलमोस्ट एवरी थिंग वी डू इज स्टोर्ड सोलर एनर्जी. वी डू इज स्टोर्ड सोलर एनर्जी एंड वाइल द सन टुक ओवर 150 मिलियन ईयर्स टू स्टोर इट्स एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ फॉसिल फ्यूल. सारे फैक्ट कलेक्ट करते जाएगी. We are busy discharging that huge solar battery in a matter of a few hundred years. फिर से, we are busy discharging that huge solar battery that sun has collected in 150 years, and we have been discharging it in a matter of few hundred years. So this is the paragraph, children, full of facts and figures. Full of facts and figures. एक बार फिर से अगर मैं बात करूं, तो जब आप पैराग्राफ में जाते हैं तो ऑटोमेटिकली आपका ध्यान ये 60%, ये 1800 किलो कैलोरी पर डे, दिस आर द फैक्ट्स. 9 बिलियन बाय 250, 1.1 बिलियन पीपल, 1.6 बिलियन पीपल, सो 150 मिलियन, दिस आर द फैक्ट्स. 70% ऑफ वाटर कंजम्पशन, दिस आर द फैक्ट दैट यू नीड टू अंडरलाइन, यू नीड टू कीप इन माइंड. And questions are based on that. चलो देखो सामने आपके हाथ कंगन को आरसी क्या, और आप खुद ही क्वेश्चन देख लीजिए. By weight, मैं फिर से बोल दूं, आंसर्स मैं नहीं देने वाला हूँ. आप अपने आंसर्स कमेंट बॉक्स पे लिखेंगे. नंबर वन, नंबर टू, नंबर थ्री, नंबर फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन, एंड यू राइट द आंसर, और यू अटेम्प्ट इट इन योर कॉपी फॉर योर ओन सेक. सो द क्वेश्चन नंबर वन इज बाय क्वेश्चन नंबर वन हियर बिफोर यू, एंड आई होप यू कैन सी इट इन योर screen. Let us see. By weight, an adult human body contains about 10%. पहले ही लाइन पे हमने डिस्कस किया था, आंसर नहीं बताऊंगा. द इंटरडिपेंडेंस ऑफ डेस इज इविडेंट. किसकी इंटरडिपेंडेंसी बिल्कुल इविडेंट है, बिल्कुल क्लियर है. किसकी इंटरडिपेंडेंसी बिल्कुल क्लियर है, पैराग्राफ में बताया गया है. अब सोचिए. क्वेश्चन नंबर थ्री. Fuel found under the ground such as coal is called. जो fuel होता है जो underground पाए जाते हैं coal के, what it is called as? Fossil की energy, की water, की coal, आपको decide करना है. Question number four. We get dash from food. Food से हमें क्या मिलता है? Fuel मिलता है, life मिलती है, water मिलता है, energy मिलता है. अपने मन से उत्तर मत दे देना. Discuss and see the facts and figure, and then you answer this question. Find the word from the passage which means the same as clear या easily seen. उस word को क्या कहते हैं? Clear या easily seen. इन चारों में से वो word कौन सा है? You have to find out. Now, the World Watch Institute estimates that 10% are facing इकोनॉमिकल वाटर शॉर्टेज. दो तीन फिगर दिए हुए थे. तो इकोनॉमिकल वाटर शॉर्टेज कौन कौन, कितने परसेंट, कितने बिलियन लोग फेस कर रहे हैं? यू हैव टू आंसर इट. यू कैन गो बैक टू पैराग्राफ अगेन. वी विल प्रोबेबली हैव अ वर्ल्ड पॉपुलेशन ऑफ 9 मिलियन बाय विच ईयर. दिस वाज आल्सो इविडेंट. और अगर आपको ध्यान हो तो ये सारे फैक्ट्स और फिगर मैंने अंडरलाइन किए थे. यू कैन सी हियर, यू कैन सी हियर, यू कैन सी हियर. So this is the way how we go with the study. तो आपको सारे facts मिल जाते हैं, ये कहलाते हैं factual passages. तो children, I hope you are getting a way out how to solve a factual passages. Question number next. Globally about deaths of water consumption is for the agricultural sector. Again percentage, fact. तो ये आपको पता होना चाहिए. Now, according to the food and agricultural organization of the UN, how much daily intake of food required for human body? Kitna calorie
per day, kilo calorie per day, you must know. Now, what are integral part of the human body? Human body ka integral part kya hota hai? Only energy, only water, water and energy, food and fuel. Aapko uttar dena hai. Next, what death is one of the biggest single killer of children in the modern world? Modern world mein what particular one thing is single killer? Water, food, fuel or dehydration? You have to find out. Antonyms of the word evident. Evident word ka antonyms kya hai? You have to find out. So children, this is how we do with the factual passages. अब आपका काम क्या है? पहले प्रश्न का उत्तर मैंने दे दिया था, दूसरे प्रश्न का उत्तर आपको बनाना है. एंड आई वुड लव टू रीड योर कमेंट्स इन द कमेंट सेक्शन. राइट द आंसर्स और यू कैन अप्रोच मी. देर आर वेरियस वेज यू कैन रीच टू मी. यू कैन व्हाट्सएप मी. यू कैन ज्वाइन द फेसबुक चैनल. यू कैन ज्वाइन फेसबुक चैनल इंग्लिश विद देवांगन सर. यू कैन व्हाट्सएप मी. माई नंबर इज ऑलवेज फ्लैश्ड. You can join Telegram channel and you can contact me through email as well. I hope children you like this children channel. It is all your channel. If you have not subscribed it so far, do subscribe it. Do like the videos and share your feedback with me. Thank you. Have a nice day. See you again. I will meet you with the next video on discursive passages and case-based passages. Thank you. Have a nice day. See you.